सो गाइस मैं बता देता हूँ कस्टमर ने क्या है कि गाड़ी चलते चलते गाड़ी बंद हो गई और गाड़ी सीज हो गई। कहने का मतलब ये है उसका, भैया मेरी गाड़ी कस्टमर मतलब हर जो बंदा है वो गाड़ी चलाता है। तो बोला मैंने कोई बात नहीं, चलो चेक कर लेते हैं। तो उसके हिसाब से गाड़ी तैयार करनी है। तो फिलहाल हम क्या करेंगे, इसमें गाड़ी को डिस्पेंडल करेंगे पूरी गाड़ी। और पिस्टन तो आपने देख लिया, क्योंकि इसमें गाड़ी में ऑयल डलवाने के बाद में फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। तो पिस्टन टूट गया तो यार गाड़ी स्टार्ट होगी कहाँ से। तो फुल्ली इंजन खोलते हैं हम और चेक आउट करते हैं इसका, भाई क्या प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम नहीं। बाकी तो गाड़ी सीज हो गई। तो वीडियो में बने रहिए। मैं हूँ आपको तो विशाल चौधरी। मेरे चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को फॉलो करो, सब्सक्राइब जरूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करो। और यार समझिए ना, फॉलो करो। सो भाई देख सकते हैं मैंने क्लच कवर खोल लिया और टाइमिंग चेंज जो है ना मेरी, मैंने इधर पटक दी। ओहो। सो गाइस एक पिस्टन का टुकड़ा तो यहाँ मिला है मेरे को, और दूसरा पिस्टन का टुकड़ा पता नहीं किधर मिलेगा। तो फिलहाल अभी खोल लेते हैं ये चीज़। सो गाइस ये देख सकते हो, बाकी कटोरा, क्लच कटोरा और ये चीज़ें और इसका सामान ये। तो फिलहाल अभी खोलते हैं इसका फटाक से, नहीं जल्दी जल्दी। सो गाइस मैं बता देता हूँ इसमें कांड क्या हुआ है कि देखो, तो ये चीज़ किसी ने बंदे ने शायद अभी टूटा है या बाद में, जो अभी टूट रखा है। सो गाइस ये देख सकते हैं आप क्या क्या चीज़ टूटी हुई है। सो गाइस देख सकते हैं, देखो ये डैमेज भाई। अभी तो बहुत सारी चीज़ें निकलेंगी इसमें गेयर बक्से के अंदर। तो अभी तो क्लच कवर खुला है गाइस। सो गाइस ये तो अभी खोल गया, उसके बाद में जो है ना ये, अब इसमें क्या है मैन देखो पहले भी खुला हुआ है। सो गाइस मैं बता देता हूँ, देखो ये जो नट है ना, ये इसमें 19 नंबर का पाना लगता है। फिर फिलहाल पता नहीं किसने लगाया है। सो गाइस अभी निकाल लेते हैं क्लच प्लेट असेंबली। सो गाइस बता देता हूँ मैं, कटोरा मैंने बाहर निकाल दिया। कटोरा बाहर निकालने के बाद में जो गियर की चेन चिड़ी है ना, वो निकाल लेते हैं। उसके बाद में जो है ना करते हैं इसका कि भाई इसमें जो है ना गियर बक्से की, उससे पहले करेंगे हम मैग्नेट कवर खोलेंगे। सो इसमें वाशर तो नहीं आता। और ये जो नट है, सो गाइस मेरा जो क्लच कवर है ना, इधर से तो कंप्लीट हो चुका है खोलने में। बाकी जो है ना राइट साइड का है, लेफ़्ट साइड का मैग्नेट कवर, वो अभी खोल लेते हैं। उससे पहले मैं किक वगैरह, रेचेट वगैरह निकाल लेता हूँ। तो इसमें एक छोटा सा वाशर है। 50 रुपये खुल रहे। इसमें बता देता हूँ आपको, मैग्नेट मैंने निकाल लिया। उसके बाद में जो बचा है मेरा मेन चैम्बर, और चैम्बर खोलने के बाद में फिर देखते हैं भाई क्या क्या है क्या क्या नहीं है। सो गाइस ये थोड़ा सा पोर्शन जो नट वगैरह मैंने खोल लिए, खोलने के बाद में फिर देखते हैं क्या। सो गाइस देख सकते हैं मैंने मेन चैम्बर जो है ना वो खोल लिया। और इधर फिलहाल कोई देखो पूरा सूखा सूखा सूखा, मतलब गाड़ी सूखी चल गई गाड़ी। ये अपना गेयर बक्सा आप जानते होंगे। सो गाइस ये निकाल ली मैंने क्रैंक। ये वाशर बड़ा कीमती है, आप लोगों को पता होगा ही नहीं। कमेंट करके जिस भाई को कमेंट करके बता सकते हो वो ये वाशर किस काम में आता है, तो उसके लिए भाई एक वॉशिंग फ्री। सो गाइस ये देखो चैम्बर, और इसके बाद क्रैंक मैंने निकाल ली। जो क्रैंक का जो पोर्शन है ना वो तो चीज़ हो चुकी, क्योंकि ये देखो अब इतना इतना हिलने लग गया। और फिलहाल हम इसमें क्रैंक और बिगन, ये तो बिगन हो गया, ये दोनों क्रैंक तो। उसके बाद में ये किक की स्प्रिंग। सो गाइस हम लगाएंगे नई। और ये अपना गियर बक्सा। सो गाइस ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, तो जो फोर्थ गियर की गाड़ी है ये डिस्कवर। और इसके फोर्क ये है।
ये 4 ड्रम है। और उसके बाद मैं आपको बात बताऊँगा। एक पन्नी ला रहे छोड़ो। सो इस वीडियो बने रही मैं हूँ आपका दोस्त विशाल चौधरी और आप मुझे जानते होंगे। सो इस वीडियो में और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि भाई जो भी इंजन बनाए ना थोड़ा साफ सफाई से